सुजाता मिक्सचर न्यू आर्मेचर विद डबल बॉल बेरिंग 900 वाट। ये हम आर्मेचर चेंज कर रहे हैं क्योंकि हमने जो मोटर टॉप और बॉटम क्लैंप यूज़ किए हैं उसमें भी दोनों साइड डबल बॉल बेरिंग है, इसलिए हम पुराने आर्मेचर को चेंज करके नया आर्मेचर उसमें इंस्टॉल कर रहे हैं। नए कार्बन को इंस्टॉल करने से पहले उनकी कार्बन सीटिंग ज़रूर कर लें। देखिए दोस्तों, हम कार्बन सीटिंग कर चुके हैं। अगर आप भी ये कार्बन सीटिंग का वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। हम एक सैंडिंग पेपर